Good evening. Welcome to Next IES. I'm Dr. Sudhir Kumar and I teach anthropology optional. I hope you know that much. Okay, so a very warm welcome to all of you in this seminar for anthropology optional. And online people, you can raise your queries. Yes, good evening. So in this session, my objective will be to discuss few things. First and foremost, I will be telling you about the anthropology optional a little bit. Some basic information that you can say all of you, I assume that you know, but still there are questions that are even asked by the people after completion of the syllabus. So I would look into those questions. Second most important thing, I will be giving you some basic ideas about our optional. You can say we will be doing a kind of SWOT analysis of this optional. We will be discussing the syllabus. We will be discussing our approach. Right. And we will also be discussing what should be the best way to cover. Best way to score 320 plus marks. Undoubtedly, if you people here and online are listening to this talk, so your purpose is anyhow to score maximum in this examination. Other than that, you are not here to become anthropologists. Anyone intend to just do anthropology? No. So the purpose is basically to score maximum and to get into the final list. That is our purpose. So in this discourse, first and foremost, let us talk about what anthropology optional is, how many papers are there. I believe you all know that there are two papers, paper one and paper two. Both of these papers consist of 250 marks each. Right? If I talk about the paper, so in this paper, you will be given eight questions in each of the paper. And every question carry 50 marks that take the score of that paper to 400, isn't it? 400 number ka ho gaya na paper matlab. There are 8 questions carry 50 marks each, so it is 400. But you have to answer only 5 questions from it. That means the maximum marks for you is 250 marks, 5 into 50. Is it clear? You have to address only 5 questions and that make the score 250. But there is a catch here. You cannot randomly pick any 5 questions. There's a catch. The catch lies in question number 1. And question number 5. These two questions consist of, basically till now the trend is that these two questions consist of 10 marker questions. That means 5
subparts are there for question number 1 and 5 subparts are there for question number 5, and both of these questions are compulsory, right? Both of these questions are compulsory. Now, how come this division come into being? For that you have to understand that how these questions are divided. There is another catch, that this paper, every paper is divided into two blocks, two subsections, right? Every subsection carries 4 questions each. Four questions. That means there is a compulsory question in every section. The question number 1 make the first question of section 1, and question number 5 make the first question of the section B. So these 5 and 1 are compulsory questions. Rest of the questions, say there are 3 questions left here and 3 questions left here. You can choose any 3 questions, but there is another catch. You can choose any 3 questions, nahi hoga. You can choose 3 questions in that compulsorily one subsection should be carrying 2 questions. Minimum 2 questions ek section se hona chahiye. Samajh mein aa gaya ye cheez? Because ye question mujhse bahut sare bachchon ne jinka ki syllabus ho chuka hai unhone bhi pucha. So I thought I must tell that question to all of you so that you can deal with such things, right? So 8 questions total hain. 8 question do sections mein divided hain. Har ek section mein ek question compulsory hai. That means question number 1 and question number 5. And you have to minimum choose 2 questions from each section. Out of that ek to compulsory ho hi gaya, ek aur chahiye aapko. आप ऐसा नहीं है आपको एक कंपलसरी वाला कर दिया पहले से एंड देन यू हैव जस्ट चोजन ऑल द 3 क्वेश्चंस फ्रॉम सेक्शन ए. नहीं कर सकते हो आप, आपको एक ले सकते हो, 2 ले सकते हो मैक्सिमम, राइट? सो ये थोड़ा सा आपकी चॉइस को डिफिकल्ट करने के लिए होता है, थोड़ा सा चॉइस को डिफिकल्ट करने के लिए होता है. एंड इफ यू लैक क्लैरिटी ऑन मोस्ट ऑफ द टॉपिक्स देन आपको प्रॉब्लम होती है, बिकॉज आप फिर उन क्वेश्चंस को एड्रेस नहीं कर पाते हो. समझ में आ गया ये पॉइंट? ओके, सो आई बिलीव यू अंडरस्टैंड दैट एंथ्रोपोलॉजी पेपर, द ऑप्शनल पेपर हैज 2 पेपर्स, पेपर 1 एंड पेपर 2. बोथ ऑफ दीज पेपर्स कंसिस्ट ऑफ 250 मार्क्स, राइट? ऑल्दो द पेपर कैरीज 8 क्वेश्चंस, बट यू हैव टू अटेम्प्ट ओनली 5, दैट मेक द मैक्सिमम मार्क्स 250. These 250 are subdivided, right? How it is subdivided? That paper is subdivided into 2 sections, section A, section B. Section A carries 4 questions, section B carries 4 questions. Question number 1 of section A and question number 5 of section B are compulsory. You can choose 3 questions from the rest of the paper, but minimum 2 questions should be there from each section. That is what the catch is, including the compulsory one. That means if I say that there are 8 questions, question number 1, 2, 3 and 4, these all are from say section A, 5, 6, 7 and 8, these are from section B. This one aapka choice nahi hai, ye to mandatory hai. This one is also mandatory. Now there are 3 questions here. There are 3 questions here. What you cannot do, you cannot attempt just these 3 questions or just these three questions. Minimum ek aur hona chahiye, plus 1 minimum from each section. Is it clear? Plus 1 ek minimum precondition hai. Ek aapka mandatory wala aur ek aur. What you can do, if you have chosen only 2 questions from section A,
you have the freedom that you can choose three questions. That means one was this, so here you have to do minimum plus two. ठीक है? Choice is a very important thing in your optional subject. आपके पास GS में तो choice होता ही नहीं है ना, आपको 20 का 20 लिख के आना होता है. यहाँ पे choice element है, right? चॉइस एलिमेंट है तो इसको ठीक से यूज करना आपकी जिम्मेदारी भी है और आपकी स्किलफुलनेस भी है. इफ़ यू नो हाउ टू यूज दिस कैपेबिलिटी यू कैन मैक्सिमाइज योर स्कोर. देर आर पीपल हु रुइन देयर अटेम्प्ट जस्ट बाय चूजिंग रॉन्ग क्वेश्चंस. सो चॉइस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट of clearing UPSC. So I have taken this as a very first question, right? Since people do ask me this question very often, so I am taking this. So I believe you know what is anthropology optional. Yes. You are saying technical over subjective. I would go by the clarity. If I do not know the technical question, there is a problem. So the first thing that you should do in choosing any question is whether you have clarity over the question or not. If you know the concept properly, so you can write. Agar aapko aata hai, to usse do fayde ho rahe hain. Pehla fayda hai ki aap quickly soch paoge us question ke upar. Agar maine quickly soch liya, to main quickly frame kar lunga answer ko aur quickly likh dunga. सबसे पहली चीज़ है कि मैंने सबसे पहले चूज कर लिया क्विकली क्योंकि मुझे आता था. दूसरा, मैंने सोच लिया कि क्या लिखना है. दैट मीन्स आंसर फ्रेमिंग इज नॉट अ बिग इश्यू देयर. आई वॉन्ट हैव टू स्ट्रगल फॉर द वर्ड्स, द राइट हेडिंग, द राइट कॉन्सेप्ट, राइट स्कॉलर, इजंट इट? तो अगर ये सारी चीज़ें तैयार है तो लिखने में टाइम कम लगेगा, दूसरे क्वेश्चन पर मैं ज़्यादा अच्छे से सोच पाऊंगा. दैट इज अनदर इंपॉर्टेंट एरिया दैट यू हैव टू पोंडर, राइट? सो टेक्निकल, यस, अगर टेक्निकल वाला है जैसे आर्कियोलॉजी के कुछ हैं या फिर आप बायोलॉजी वाला पोर्शन ले लें, उसमें आप क्या ही बदलोगे, है ना? जो बायोलॉजी है वो है, यू कैन नॉट चेंज एनीथिंग. इफ यू नो द थिंग्स यू कैन ईजीली राइट दैट. और वहां पे प्रेजेंटेशन एक लिमिट से ज्यादा काम भी नहीं करता है, क्योंकि अगर डायग्राम बनाना है कहीं पे तो बनाना ही पड़ेगा, राइट? अगर क्वेश्चन डिमांड कर रहा है, अगर क्वेश्चन डिमांड कर रहा है कहीं पे आपको दो चार बातें लिखनी है किसी टेक्नोलॉजी के बारे में, इसे डीएनए टेक्नोलॉजी के बारे में एक्सप्लेन करना, तो टेक्निकल है, उसमें क्या ही आप चेंज कर सकते हो. सो दैट इज अ गुड थिंग अबाउट टेक्निकल. बट अगर नहीं आता है सपोज, या फिर आपको क्लैरिटी कम है, टेक्निकल विजिबल भी उतना ही होता है एग्जामिनर को. यू आर गेटिंग माई पॉइंट? टेक्निकल सब्जेक्ट, टेक्निकल क्वेश्चन ओवर द सब्जेक्टिव क्वेश्चन. सब्जेक्टिव में क्या होता है कि कुछ चीज़ें आपने अगर थोड़ा वेग भी कर दिया तो यू वॉन्ट बी जस्ट बियॉन्ड अ लिमिट, क्योंकि वेगनेस क्वेश्चन में ही है. सब्जेक्टिव का मतलब ही उसमें वेगनेस है ना, सब कुछ क्लियर तो नहीं है ना. सोशल साइंसेस में 2+2=4 नहीं होता है, ऐसा नहीं होता, बिल्कुल कंक्रीट चीजें नहीं है. तो वहां पे आपके पास वैसे ही स्कोप होता है, दोनों ही तरीका होता है. बट क्या होता है, धीरे धीरे ये डेवलप होता है, एक दिन में नहीं आता है कि कौन सा चूज करें कौन सा ना करें. इट डेवलप ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, राइट? सो आई बिलीव यू हैव अ डिसेंट आइडिया. लेट मी सी इफ पीपल फ्रॉम ऑनलाइन ऑल्सो हैव एनी क्वेश्चंस. ओके, टिल नाउ आई डोंट सी एनी क्वेश्चन देयर. सो सेकेंड इज आइडियाज अबाउट आवर ऑप्शनल स्वॉट एनालिसिस. What are the strengths of this optional and why this optional, right? So I would see the strengths of this optional. From the perspective of aspirant, although I will be telling you from the perspective of the officer also. कि आप सेलेक्ट होने के बाद में, एडमिनिस्ट्रेटर बनने के बाद में भी कैसे एम्प्लॉय कर पाओगे एंथ्रोपोलॉजी को, राइट? सो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट विल बी डीलिंग लेटर. और यू कैन से एडमिनिस्ट्रेटर क्या यूज कर सकता है इसको, उसकी बात बाद में करेंगे. पहले हम बात करते हैं एस्पिरेंट्स के लिए कैसे यूजफुल है ये, ठीक है? क्या स्ट्रेंथ है? तो क्या लगता है एंथ्रोपोलॉजी क्यों?
मार्केट में चल रहा है, दैट्स ए गुड आंसर. 320 दिला सकता है, चांसेस हैं दैट यू कैन स्कोर अ डिसेंट मार्क्स इन दिस ऑप्शनल, नेचुरली यस. सो इट्स स्कोरिंग अनडाउटेबली. अगर स्कोरिंग नहीं होगा तो क्यों लेना है, ठीक है, मार्केट में चल रहा है, ये भी सही है, राइट. सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, अगर मान लिया कोई सब्जेक्ट स्कोरिंग है भी और आपको इंटरेस्टिंग लगता ही नहीं है, स्कोरिंग तो मैथमेटिक्स भी है, स्कोरिंग तो बाकी सब्जेक्ट भी है, बट अगर उसमें आपका इंटरेस्ट नहीं है, विल यू बी एबल टू रीड इट फॉर मोर देन वन ईयर? आपको एक साल तो मिनिमम लगता ही है ना, एग्जाम प्रोसेस में एक साल लग जाता है. सो वन एंड हाफ ईयर से टू ईयर्स तक पढ़ पाना मुश्किल है, इंटरेस्ट बनाए रखना मुश्किल है. रोज आपको ऑप्शनल पढ़ना ही पड़ता है, इसका कोई ऑल्टरनेटिव नहीं होता है. आई बिलीव माई हिंदी इज क्लियर. एनी वन हैव प्रॉब्लम विद दिस ऑनलाइन पीपल? सो अगर मान लिया कि आपको एक सब्जेक्ट को दो साल पढ़ना है, तो इट शुड बी वेरी इंटरेस्टिंग एंड यू शुड फील अ सेंस ऑफ आओ, कि ओह अच्छा ऐसा भी है, ऐसा भी होता है. सपोज यू स्टडी रिलीजन, सपोज यू स्टडी मैरिज, फैमिली, आपको नई नई बातें पता लग जाए तो आपका इंटरेस्ट बनाए रखता है, राइट. सो द सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज इट्स वेरी इंटरेस्टिंग. लेट मी गिव यू सम इंस्टेंसेस टू प्रूव दैट हाउ इट इज इंटरेस्टिंग टू यू. ओके, नाउ व्हाई डू यू वर्शिप? दिस इज माय क्वेश्चन टू यू. आप सभी लोग किसी ना किसी फेथ से बिलोंग करते हैं, ऑलमोस्ट ऑल ऑफ यू, यू वर्शिप. व्हाई डू यू वर्शिप? गेट रिड ऑफ प्रॉब्लम्स, दैट इज योर आंसर, राइट. दैट मीन्स यू हैव सम अनसर्टेनिटी इन लाइफ, देर आर सम प्रॉब्लम्स, फॉर दैट यू आर सीकिंग सॉल्यूशन. दैट मीन्स, सो क्या भगवान आके सोल्व करके जाते हैं? होता क्या है फिर? प्रे करने से क्या होता है? फेथ से हो क्या रहा है? होप मिल रही है, यू गेट अ होप फ्रॉम द गॉड, राइट. गॉड है या नहीं है उसकी बात ही नहीं है, बट पूरा ग्रुप जब प्रे कर रहा है तो उसको एक होप है, राइट. वो होप मोटिवेट करती है कुछ करने के लिए, इजंट इट? दैट होप मोटिवेट्स यू टू डू द राइट थिंग इन अ राइट वे. इन अ सेंस इट इज रेगुलेटिंग योर बिहेवियर, एंड नॉट जस्ट योर बिहेवियर, द बिहेवियर ऑफ द एंटायर ग्रुप, कि सभी लोग सही काम सही दिशा में करें. Isn't it? That is one perspective to look at religion. The another perspective to look at religion is that not a single person is doing worship, but a group is doing worship. And the people who are belonging to that particular group, they feel a sense of unity, solidarity. So it consolidates the group. They have a we feeling that we are one. Right? So religion have two kinds of functions. One is the manifest function that our friend just told, ki hame problems ka nivaran deta hai. And the second thing that you don't realize, that is latent somewhere, that is the solidarity angle. Isn't it? Now, we say worship. Is there any one way of worshipping? So, worship में जरूरी है कि एक ही चीज की worship हो? कुछ जगह पे magic की practices करते हैं to just appease the spirits, souls, shadows. In some places, we worship anthropomorphic gods से. Anthropomorphic मतलब जो हमारे जैसे दिखने वाले भगवान की. In some religions, God की कोई definition नहीं है. God is just God. Right? है ना, हमारे रिलीजन में तो गॉड को हमने एंथ्रोपोमॉर्फिक बना दिया, राइट. बट कुछ रिलीजन में नहीं है. तो गॉड है क्या? अलग अलग रिलीजन्स अलग अलग तरीके से प्रैक्टिस करते हैं. कुछ रिलीजन्स तो मैजिक में बिलीव करते हैं, मैजिकल प्रैक्टिसेस करते हैं, राइट. नाउ सपोज रिलीजन इज देयर, इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक. रिलीजन एक्सप्लेन्स almost everything in your life, every aspect of your life is explained by religion, even beyond what science cannot explain.
Do you know that? And it is a very dear concept to anthropologists. Anthropologists love to study religion, right? Now, science say, I think, but when science stop reasoning, religion comes into play. You might have heard this phrase somewhere, कि जहां साइंस खत्म होता है, जहां विज्ञान खत्म होता है, रिलीजन वहीं से शुरू होता है. ये सुना होगा आपने, कहीं ना कहीं सच है. जहां पे भी साइंटिफिक टेक्निकल नॉलेज कम पड़ जाती है, वहां इंसान ने रिलीजन को बना लिया जस्ट टू एक्सप्लेन द अनसर्टेनिटीज इन हिज लाइफ, राइट. ये तो भगवान की वजह से होता है, ये तो भगवान का किया हुआ है, राइट. सो रिलीजन explains birth, it explains death, religion explains disease, ठीक है. अभी तक आप सोचते आ रहे थे birth is caused by the fusion of an ovum and a sperm, that is what you know because you have studied science. But do you think that all humanity think in your way? There may be different reasoning of different people, right? You think that only one ovum and one sperm is needed to produce a zygote and that will develop into a fetus that will take birth. But there are people who believe that for birth of a child, it require multiple inseminations of multiple men. That is also a belief. That belief is found among Bari people of Venezuela. What they believe? They believe ki ek insan ka insemination kafi nahi hai. It require multiple inseminations of multiple men. Right? Now, you believe that death is a biological thing, isn't it? Death is a biological thing. Ki bhai, heart ne kaam karna band kar diya, death ho gayi. Isn't it? So, reason what you gave, that heart blockage se death hua hai. Sometime, some brain hemorrhage or any other problem is there. Kuch log old age ho jati hai, toh unki death ho jati hai. है ना, 90 100 years के बाद डेथ हो जाती है बिकॉज बॉडीली कैपेसिटी टू सर्वाइव हैव कम टू एन एंड, राइट. दैट इज व्हाट डेथ इज. बट देयर इज अ सोसाइटी इन न्यू गिनिया दैट वी कॉल ट्रोब्रिएंट. ट्रोब्रिएंट इज अ आइलैंड. सो ट्रोब्रिएंट पीपल बिलीव दैट डेथ इज कॉज्ड बाय सोर्सरी एंड विचक्राफ्ट. कितना ही बूढ़ा क्यों ना हो जाए इंसान, डेथ सिर्फ एक ही चीज से होगी, दैट इज सोर्सरी और विचक्राफ्ट. अदरवाइज मर ही नहीं सकता इंसान. इंसान की डेथ नेचुरल नहीं होती, इट इज ऑलवेज एसोसिएटेड विद सोर्सरी एंड विचक्राफ्ट विच माइट हैव बीन डन बाय समवन. सो दे एक्सप्लेन डेथ थ्रू दिस ब्लैक मैजिकल प्रैक्टिसेस, ठीक है. आपको अब आपका जो बिलीफ है ये क्वेश्चन हो रहा है, अब इसकी जरूरत क्यों है हमें पढ़ने की, हमें क्यों जानना है कि बर्थ कैसे होता है, दूसरे लोग कैसे बिलीव करते हैं. व्हाई डू वी वांट टू नो दीज थिंग्स. यू हैव टू इंप्लीमेंट द गवर्नमेंट्स प्रोग्राम्स. द प्रोग्राम्स लाइक अभी इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम था कोविड के लिए, आपको वैक्सीन देना था. पीपल आर नॉट रेडी बिकॉज दे हैव अ डिफरेंट कंसेप्शन अबाउट डिजीज. उनके आइडिया डिजीज के बारे में अलग हैं, आपके आइडिया से एग्री नहीं कर रहे हैं वो. सो व्हाट यू हैव टू डू, अनलेस एंड अंटिल वी नो देयर पर्सपेक्टिव, हाउ कैन वी गिव देम एडवाइस और हाउ वी कैन इंप्लीमेंट गवर्नमेंट प्रोग्राम्स. सो टू इंप्लीमेंट द गवर्नमेंटल प्रोग्राम्स और टू सजेस्ट समथिंग टू द गवर्नमेंट, वी नीड टू अंडरस्टैंड देयर वे ऑफ लाइफ, देयर पॉइंट ऑफ व्यू. दैट इज व्हाट वी डू, राइट. सो उनकी अंडरस्टैंडिंग भी हमें जरूरी है. डिजीज कैसे होता है, आपको लगता है डिजीज इज कॉज्ड बाय द बायोलॉजिकल पैथोजेंस और मे बी जेनेटिक रीजंस और एनी अदर इश्यूज, राइट. बट जरूरी नहीं है हर कोई आपके साथ एग्री करे, ठीक है. देयर इज अ डिजीज
called Kuru that is found among four islanders. राइट ये भी न्यू गिनी के आसपास ही है. राइट ये लोग एक डिजीज पाया जाता है इन लोगों में, अभी नहीं पाया जाता, पहले पाया जाता था कुरु. कुरु एक न्यूरोडीजेनरेटिव डिजीज है. न्यूरोडीजेनरेशन हो जाता है, नर्वस सिस्टम का डैमेज होना शुरू हो जाता है. राइट और इसमें क्या होता है, लोग बैठे रहते हैं, लेटे रहते हैं और हंसते हंसते इनकी डेथ हो जाती है क्योंकि इनका जो न्यूरल कोऑर्डिनेशन है वो खत्म हो जाता है बॉडी से, तो हिल ही नहीं सकते वो और पड़े पड़े इनकी डेथ हो जाती है. दैट इज व्हाट कुरु में होता है. ये कुरु, ये लोग क्या मानते हैं कुरु कैसे होता है, इनको लगता है ये विचक्राफ्ट और सोर्सरी से हो रहा है. इनका बिलीफ है सोर्सरी इज बिहाइंड इट. राइट व्हेन एंथ्रोपोलॉजिस्ट वेंट देयर दे रियलाइज्ड इट इज बिकॉज ऑफ अ पर्टिकुलर प्रैक्टिस दैट दे हैव दैट इज कैनिबलिज्म. ये अपने एंसेस्टर्स की बॉडी को खाते थे. राइट और उनके जो बॉडी में एक प्रायोन, एक डिफेक्टिव प्रोटीन आ गया था जिसे हम बोलते हैं प्रायोन. प्रायोन क्या होते हैं, एक तरह से डिफेक्टिव प्रोटीन होती है जो कि हाईली इंफेक्शियस होती हैं. ठीक है ये प्रायोन जो भी उस डेड बॉडी को खाएगा उनकी बॉडी में आ जाता है और उसको हो रहा था. राइट हाउ वी केम टू नो व्हेन एंथ्रोपोलॉजिस्ट वेंट देयर in the field. So that is why it is very very interesting, and the more you know about many many things, I can give you n number of anecdotes that will help you to connect with anthropology what actually it is. Right aapko lagta hai marriage jo hai wo heaven mein hota hai, hamara hindu dharm ya islam mein it's a kind of contract. Right so different religions have different explanations. Right third important strength that anthropology have is short syllabus. Short hai nahi, defined syllabus actually. Right so short and defined syllabus. What else, ha questions jo hai wo aap predict kar sakte ho. Humne jo agar last kuch saalon ka dekhe to we are able to predict most of the questions that are asked in the paper. राइट ऐसा नहीं है एंथ्रोपोलॉजी में करंट अफेयर से क्वेश्चन नहीं आते, आते हैं हर साल आते हैं. आई कैन गिव यू एवरी ईयर देयर वाज एन वन और टू क्वेश्चन दैट इज फ्रॉम द करंट अफेयर्स. कोविड के दौरान एक क्वेश्चन पूछा गया टोटल इंस्टीट्यूशंस. राइट यू मे बी सरप्राइज्ड, पीपल वर सरप्राइज्ड दैट हाउ कम दैट क्वेश्चन. दिस इज अ क्वेश्चन दैट वाज आस्क्ड ड्यूरिंग द कोविड टाइम्स, टोटल इंस्टीट्यूशंस. राइट टोटल इंस्टीट्यूशन एक ऐसा इंस्टीट्यूशन होता है जहां पे सब कुछ एक अथॉरिटी कमांड करती है. जो उसके इनहैबिटेंट्स होते हैं उनका कोई स्टेटस नहीं होता. वहां पे कोई प्रधानमंत्री भी आ गया तो प्रधानमंत्री नहीं है. वहां पे कोई आईएएस ऑफिसर भी अंदर है. सपोज इस इंस्टीट्यूशन को, इस क्लासरूम को मैं कह दूं ये टोटल इंस्टीट्यूशन है क्योंकि यहां पे मेरा चलेगा. दैट्स अ काइंड ऑफ थिंग. राइट नाउ व्हाट आर टोटल इंस्टीट्यूशंस. Have you seen that लक्ष्य मूवी, ऋतिक रोशन वाला? उसमें अंदर किसका चलता है, जो उसका जो डायरेक्टर होता है एकेडमी का उसी की चलती है और उसका ऑर्डर एग्जीक्यूट करने के लिए अलग अलग ऑफिसर्स होते हैं. उसके अंदर सिर्फ जो डायरेक्टर होगा उस एकेडमी का उसी की चलेगी. बोर्डिंग स्कूल के अंदर क्या होता है? अब आपको लग रहा होगा ये क्वेश्चन कोविड टाइम में क्यों पूछा गया. डू यू रिमेंबर क्वारंटीन सेंटर्स, वहां डॉक्टर की ही चल रही थी. क्वारंटीन सेंटर्स बहुत सारे बने थे ना, तो क्वारंटीन सेंटर्स हर जगह बन रहे थे. तो यू एंथ्रोपोलॉजी के जो स्टूडेंट्स हैं, बेसिकली जो स्कॉलर्स हैं जो आपका पेपर सेट करते हैं, वो एक्सपेक्ट करते हैं आप वर्ल्ड को एंथ्रोपोलॉजी की नजर से देखना शुरू करो. दैट इज वॉट देयर डिमांड इज. एंड वंस यू स्टार्ट लुकिंग एट द वर्ल्ड थ्रू द लेंस ऑफ एंथ्रोपोलॉजी यू विल फाइंड दैट एवरीवेयर देयर इज एंथ्रोपोलॉजी. Right? So the question of total institution was because there were quarantine centers everywhere. And quarantine centers are one type of total institution. Right? Where doctor will decide, the presiding doctor of that particular hospital will decide what should happen with these
inmates of this quarantine center. Kitne time pe khana milna hai, kitne time pe kaun sa medicine jana hai, they cannot pack their bag and run away from the quarantine center. No. They will not be allowed to leave that premise unless the authority sitting over there allow them to go. Right? So, bahut sare aise questions hain jo ki hum directly dekh sakte hain that why UPSC is asking. The paper is direct, the questions are direct, but again there are contemporary trends that shift every year. Right? So, yes, it has almost direct questions. And the next important point that I always say, that is that it overlaps significantly with GWAS. With GS. It is overlapping with all subjects of GS. Be it your prelims, be it your paper 1 of mains, paper 2 of mains, paper 3, ethics, essay or interview. Everywhere anthropology is there. Because anthropology is the study of human behavior. Hum kon hai, hum kahan se aaye, why do we do the things that we do? Anthropology karta hai, right? Aap interview mein baithe ho, aapse sawal kaisa pucha ja raha hai, usme kaise behave karein, right? Wo sab kuch anthropology hai. ठीक है, क्योंकि ह्यूमन बिहेवियर को पढ़ रहे हो तो बहुत सारी चीजें आप जानना शुरू कर देते हो अबाउट कम्युनिकेशन. इवन लोगों को लगता है दैट वी स्पीक थ्रू माउथ ओनली, दैट मींस देयर इज वर्बल कम्युनिकेशन. नो, 90% ऑफ आवर कम्युनिकेशन इज नॉन वर्बल. दैट मींस द वे आई यूज दिस वॉइस, समटाइम आई टेक अ पॉज, sometime I raise my voice, sometime I do it down. I am doing the same thing and I am using the hands also. The gestures are also equally important. My lip movements are equally important. The facial muscles that they are moving, they are equally important. The eye movement that I am doing, it is equally important. So it is not just the spoken words. If I stand with a poker face and start speaking, you know, like you can say, जो भी क्या बोलते हैं उसको, पोकर की तरह बोलना शुरू करूं, आपको एक भी वर्ड शायद समझ में ही ना आए, आप कनेक्ट ही नहीं कर पाओगे मेरे साथ दैट व्हाट आई एम ट्राइंग टू कन्वे. राइट? इफ आई डोंट यूज द पेंसिल अलोंग विद इट, अगेन देयर विल बी अ प्रॉब्लम इन माय कम्युनिकेशन. सम टाइम यू मे नॉट बी एबल टू अंडरस्टैंड द वर्ड दैट आई एम सेइंग बिकॉज मेरा प्रोनंसिएशन अलग हो सकता है आपके बोलने से. तो मैं जब यहां लिख देता हूं, एक तो आपको टाइम मिल जाता है उस नॉलेज को एब्जॉर्ब करने का, ठीक है, और आप बेटर तरीके से कनेक्ट कर पाते हो. सो अगेन दिस इज अ पार्ट ऑफ कम्युनिकेशन दैट व्हाई टीचर्स नॉर्मली यूज अ बोर्ड टू टीच. जर्नलिस्ट नॉर्मली खड़े होकर बात करते हैं, व्हाई आई एम नॉट डूइंग द सेम थिंग. एनी हाउ दे आर ऑल्सो स्प्रेडिंग इन्फॉर्मेशन एंड वी आर ऑल्सो स्प्रेडिंग इन्फॉर्मेशन. व्हाट इज द डिफरेंस देयर? माई पर्पज इज दैट यू अंडरस्टैंड ईच एंड एवरी वर्ड दैट आई कन्वे एंड यू आर एबल टू रिप्रोड्यूस द सेम नॉलेज दैट यू हैव रिसीव्ड फ्रॉम दिस, इजंट इट? Their purpose is something different. I am teaching you the concepts. They are teaching just the information. Right? Okay. So, these are some important strengths of anthropology. Then, what are the weaknesses? ₹1200 people are writing. So, it's not that saturated then. You don't know about the... Okay, it's a one of the, you can say, most preferred optional, and if any optional become preferred one, so there is a fear kahin UPSC isko crush karna na shuru kar de. That is a basic question, right? But aisa nahi hai. Agar aap anthropology ka score piche bhi dekhna shuru karo, anthropology almost similar on lines pe chal raha hai. I guess thoda bahut fluctuation aaya hai. But it is not on the same lines as that was for public administration or geography at some point in time. There was a time from 2005 onwards and up to 2012 that people, almost all the people, you will find that two optionals were there, geography and public administration. Sabhi ka tha, mera bhi tha. Right? I was also a victim of that time. Ki sabhi ne wohi lete, to kisi ne bola ki kya lena chahiye optional, public administration, geography, kyunki dono ka
पेपर साथ साथ हो जाता है, एक दिन होता है ज्योग्राफी का, दूसरे दिन पब एड का, और पांच दिन में पेपर खत्म, राइट? बट दैट वाज नॉट द मेन एजेंडा फॉर मी टू टेक, बट यस दीज वर गुड ऑप्शनल्स, राइट? एट दैट टाइम देवर चलता था, वो चल रहे थे, सभी ले रहे थे, राइट? अब उनके साथ में अगर हम कंपेयर करें, एंथ्रोपोलॉजी में कुछ स्ट्रेंथ्स ही हैं. एंथ्रोपोलॉजी में स्ट्रेंथ क्या है? एंथ्रोपोलॉजी बहुत डाइवर्स सब्जेक्ट है. कैसे डाइवर्सिटी है? इसमें हम सोसाइटी को पढ़ते हैं, जैसे सोशियोलॉजी के साथ ओवरलैप है. सेकंड, वी स्टडी बायोलॉजी, वी स्टडी आर्कियोलॉजी, वी स्टडी ट्राइब्स. सो एवरी फैसेट दैट इज देयर इन एंथ्रोपोलॉजी, इट हैज अ यूनिक एरिया, राइट? और कॉम्बिनेशन ऑफ दीज इज देयर, सो इसलिए उसको क्रश नहीं किया जा सकता. क्योंकि आप कैसे नंबर कम करोगे बायोलॉजी में, आप कैसे नंबर कम करोगे आर्कियोलॉजी में? अगर बच्चे ने लिखा है तो मिलेगा नंबर, ठीक है? तो नंबर कम इसलिए नहीं हो रहे हैं. आपने देखा होगा कि ये एक दिन का थ्रेट नहीं है. पीपल आर फियरिंग फ्रॉम द डे व्हेन अनुदीप दूरी सेट्टी स्कोर्ड द फर्स्ट रैंक फ्रॉम 2018 ऑनवर्ड्स, 17 और 18 ही स्कोर्ड, राइट? सो पीपल हैव द फियर फ्रॉम दैट डे ऑनवर्ड्स. किसी ना किसी ऑप्शनल से तो आएगा ना टॉपर, इकोनॉमिक्स से भी तो आया था, तो क्या मतलब इकोनॉमिक्स को क्रश कर दिया? या सोशियोलॉजी से टॉपर आ गया तो सोशियोलॉजी क्रश हो गया? सोशियोलॉजी बहुत सालों से चल रहा है, पोल साइंस तो उससे भी ज्यादा चल रहा है, राइट? सो दैट वीकनेस दैट वी सी इन एंथ्रोपोलॉजी इज अनफाउंडेड, यस, बट अ जेन्युइन प्रॉब्लम दैट आई सी जेन्युइनली इज दैट यू हैव टू मग इट अप. Once you understand the subject, once you understand the topics, so there is a little element of rote learning, right? But sirf rote learning kaam nahi aayega, aapko samajh ke rote learning karna padega, right? So that is one thing that I really see, I genuinely see that yes, that is one weakness that I see. Now, what are the opportunities? Wo jo aapne word bola hai, wo main usko threats mein rakh sakta hu. ठीक है, कि मुझे लगता है कि ये कल को डिप कर जाएगा. अपॉर्चुनिटीज क्या है हमारे पास इस ऑप्शनल को लेके, क्या क्या नई अपॉर्चुनिटीज आ रही हैं? से आपको एक अपॉर्चुनिटी है कि आपको मजा आने लग जाएगा, यू विल डेवलप अ बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ जीएस पेपर्स, ऑफ एसे राइटिंग. कैसे, मैं बताता हूं आपको. माय स्टूडेंट्स come to me and they start telling, sir, the day I started studying anthropology and I'm writing answers on a regular basis, my score in GS have significantly improved. And the basic reason behind it, because anthropology teach you a 360 degree perspective. You start analyzing each and every event, every phenomena from a 360 degree perspective. Kyunki anthropology, aap mere ko sirf ek animal nahi dekh sakte ho. राइट? और आप मेरे को एक सिर्फ सोशल बींग भी नहीं देख सकते हो. कैसे? आई एम एन एनिमल, राइट? दिस बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर ऑफ माइंड गिव्स मी एन एबिलिटी टू स्पीक. इफ आई डू नॉट हैव दिस वोकल बॉक्स विद मी, द डेवलप्ड वोकल बॉक्स, आई वॉन्ट बी एबल टू स्पीक. इफ आई डोंट हैव सर्टेन एरियाज इन माई ब्रेन, आई वॉन्ट बी एबल टू स्पीक. बट having these biological elements in my body does not give me all the necessary conditions that allow me to speak. Had there been a condition that I was not taught a language, I will never be able to learn one. You know that? There has been cases. Do search today the feral children. Right? फेरल चिल्ड्रन वो चिल्ड्रन है जो कि, जैसे आपने मोगली देखा होगा बचपन में, एक मूवी भी आई थी नेटफ्लिक्स पे मोगली. सो फेरल चिल्ड्रन, जब उनको एक टाइम पे लैंग्वेज नहीं सिखाई गई तो उन्होंने जीवन में कभी दोबारा सीखी भी नहीं, क्योंकि एक क्रिटिकल टाइम पीरियड होता है सोशलाइजेशन का, तब ही लैंग्वेज सीखी जा सकती है, उसके बाद नो वन कैन लर्न लैंग्वेज. इज इट क्लियर? सो दिस इज वन ऑफ द एरिया दैट वेयर बायोलॉजिकल एस्पेक्ट combined with the social aspect and that allow me to speak, that means the language, the third aspect. So everything is integrated in anthropology. Nothing is just in the compartments, right? If you start looking at the things in this manner, even in GS, what is needed more? Aur kya chahiye aapko? Aap ek IAS officer ho, aapke paas koi problem leke aata hai pani ki,
और आप सिर्फ पानी की प्रॉब्लम का निवारण करने में सोचे जा रहे हो और उसके पीछे के कारण को पूरी तरह समझा ही नहीं और उसके कॉन्सिक्वेंस क्या होंगे वो भी नहीं समझा, विल यू एवर बी एबल टू सॉल्व दैट प्रॉब्लम? बिकॉज सोशल प्रॉब्लम्स आर नॉट 2+2=4, वो सॉल्यूशन है ही नहीं, मैथमेटिकल नहीं हो सकता। यहाँ पे बहुत सारी सब्जेक्टिविटीज हैं, यू हैव टू अंडरस्टैंड देयर इमोशंस। सपोज कोई आपके पास आता है और आप एक इंजीनियर हो, मोस्ट ऑफ यू आर इंजीनियर्स नेचुरली, राइट? आपने सीधा बोल दिया कि देखो जी ये तो हो ही नहीं सकता, आपका ये कह देना उस इंसान की पूरी होप को किल कर देता है कि ये तो हो ही नहीं सकता। वो काम हो या ना हो, ये कहने का तरीका नहीं था, समझ रहे हो? मैनी ऑफ यू हैव लर्नड दैट अगर आपको इंटरव्यू में क्वेश्चन नहीं आता है तो सीधा बोल देना नहीं आता है, ऑनेस्ट बनो। अरे ऐसी ऑनेस्टी किस काम की, उस क्वेश्चन पूछने वाले का भी तो इमोशन समझो ना यार, उसने भी तो कुछ सोच के क्वेश्चन पूछा है, उसने बड़ी जोश में आगे क्वेश्चन पूछा और आपने उसका सारा का सारा वो डाउन नहीं करना है ना हमें, ना कहने का भी तरीका है। हाउ विल यू लर्न दैट एंड वेयर विल यू लर्न दैट, हु विल टीच दैट? Naturally, you will learn from teachers, you will learn from your colleagues, you will learn from many other people that will be teaching you all these things. But still, these are the essential part of anthropological learnings. Anthropology mein aapko ye cheeze waise hi aa jayengi, right? So, these are some of the opportunities. I'm telling you, your GS score, your SA score will significantly improve if you just focus on anthropology properly. Proper agar aapne dhyan diya hai to. थ्रेट आपने जैसे हमने बात किया दैट यस पीपल फियर कि कल को इसको क्रश ना कर दे यूपीएससी, दिस इज अ थ्रेट दैट मे बी इट इज बिल्डिंग राइट फ्रॉम द परसेप्शन। आई विल नॉट किल इट डायरेक्टली बट अगेन आई विल बी टेलिंग यू देर आर मोर ऑप्शनल्स दैट आर गेनिंग मोर पॉपुलैरिटी देन एंथ्रोपोलॉजी फॉर सो मेनी ईयर्स। सो एंथ्रोपोलॉजी का नंबर आएगा तो उससे पहले बहुत सारे ऑप्शनल और भी हैं, डोंट फियर, समझ रहे हो? That is what my only suggestion to you people, कि anthropology का number आने से पहले बहुत सारे optional और हैं जो कि इस league में लगे हुए हैं, right? और anthropology को crush करना मुश्किल है, क्यों? क्योंकि anthropology की जरूरत बहुत ज़्यादा है। I will be coming to the practical side of the, right? Now, why the administrators or when you get selected, you need anthropology? First and foremost, you need to look at problems in a 360 degree perspective. That means every dimension you should understand before giving any advice or any solution to any group of people. Right? Second thing, आप इतने अप्रोचेबल होने चाहिए कि कोई भी इंसान आपके पास आए और पूछ पाए, अपना समाधान लेने के लिए हिम्मत तो दिखाए वो, राइट? जब तक वो आपके पास आएगा ही नहीं, how will you give the solution? And you know what is the attitude of people towards bureaucracy. One of the reason of your preparation is the people's attitude towards bureaucracy. You know that? Why you want to be an IAS? Because it wields a lot of power. Yehi one of the reason hai. Yehi banna cha rahe ho na, isiliye banna chahte hai na. Aapke parents bhi aapko batate honge kabhi jab DC ki घर के सामने से निकले होंगे, ये डीसी का घर है, ये एसपी का घर है, ये यहाँ के जज का घर है, isn't it? That means that have something in the people's mind and it distance people from the authorities. ये फीलिंग जो है वो डिस्टेंस कर रही है। अगर आप नए जमाने के, यू आर 21st century पीपल, राइट? क्या बोलते हैं, जी जनरेशन, जेन जी, तो आप जेन जी हैं, अगर आप भी उतने ही दूर रहेंगे तो फिर फायदा क्या हुआ? व्हाट अबाउट द पार्टिसिपेटरी गवर्नेंस, है ना? पार्टिसिपेटरी गवर्नेंस कैसे होगा अगर आप भी उतना ही दूर रखोगे? एंथ्रोपोलॉजी का सबसे इंपॉर्टेंट पर्सपेक्टिव है रेपो बिल्डिंग। दैट मीन्स एंथ्रोपोलॉजिस्ट आर टू मच अप्रोचेबल, ये एंथ्रोपोलॉजिकल लर्निंग का पार्ट है, राइट? सो एंथ्रोपोलॉजिस्ट आर गुड रेपो बिल्डर्स। रेपो बिल्डिंग में एंथ्रोपोलॉजिस्ट आर मच मच अहेड देन एनीवन एल्स, ठीक है? बिकॉज अनलेस यू हैव अ रेपो विद द पीपल, पीपल विल नॉट शेयर देयर इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स और व्हाटएवर दे फील,
अंदर की बात नहीं निकल के आएगी जब तक आपके पास रैपो। अगर आपने रैपो नहीं बनाई तो आप जान ही नहीं पाओगे आपके एरिया में कितनी प्रॉब्लम्स हैं, राइट? सो यू विल डेवलप अ ग्रेट रैपो विद द पीपल। रैपो बिल्डिंग से मतलब है हमारा कि वो इतना ओपन हो जाए कि वो झिझक खत्म हो जाए उनके लिए, राइट? दे विल नॉट फियर यू मच, ठीक है? आई विल गिव यू वन एग्जाम्पल ऑफ रैपो बिल्डिंग। एक स्कॉलर है क्लिफोर्ड गीट्स, नाम मैं लिख देता हूँ। ये स्टोरी मैं नॉर्मली सुनाता हूँ। ये एक अमेरिकन स्कॉलर है और ये जाते हैं बाली में। यू नो द बाली, इंडोनेशिया में एक आइलैंड है बाली, वहाँ जाते हैं स्टडी करने के लिए लोगों को। ये क्योंकि वाइट है, अमेरिकन है तो वाइट कलर इनकी स्किन है इनकी, ठीक है? सो जब वो वहाँ गए तो वहाँ के लोग इनसे बात करने को तैयार ही नहीं, ये वहाँ पे रहना शुरू कर दिया। जब भी ये किसी को अप्रोच करें, सो ईदर दे स्टॉप टॉकिंग अमंग देमसेल्व्स, और सपोज समवन इज वॉकिंग अलोंग द रोड एंड गीट्स इज ऑल्सो कमिंग, ही ट्राई टू अप्रोच दैम, सो दे विल टर्न देयर फेस टुवर्ड्स द अदर साइड, ओके? एंड दे शो लाइक आई एम नॉट एट ऑल इंटरेस्टेड इन यू। What happened? In few days, these villagers, they organized a cockfight. In that cockfight, they just play their cocks, and those who win the cockfight will be the, you can say, bravest in that society, will be the hero of that society, will hold the maximum power in that society. But एक catch है कि cockfight उस time पे illegal थी बाली में। 1950s की बात है, कॉक फाइट इलीगल थी। कॉक फाइट ऑर्गेनाइज कराने का अनाउंसमेंट हो गया, कॉक फाइट शुरू हो गई, सभी लोग देखने के लिए पहुंच गए और अचानक पुलिस का सायरन बजता है जैसे हिंदी मूवीज में होता है। और जैसे ही वो सायरन बजता है सभी लोग भागने लगते हैं। तो चूंकि क्लिफोर्ड गीट्स उस सोसाइटी का पार्ट बन चुका था, उस सोसाइटी में रह रहा है, तो नेचुरली उनकी तरह बिहेव करना पड़ेगा। ही ऑल्सो स्टार्टेड रनिंग, right? And he suddenly jumped into some house of the villager, right? And when he entered into their house, the villagers started laughing. They were laughing in, you know, can say uncontrollable laughter was there. The basic reason of that laughter was that अरे ये भी कोई भगवान नहीं है, ये भी हमारे जैसा ही है। तो जो barrier था ना anthropologist और subject के बीच में, वो break हो गया, राइट? क्यों ब्रेक हो गया? क्योंकि वो भी वैसे ही बिहेव कर रहा था जैसे ग्रुप के लोग बिहेव कर रहे थे, समझ रहे हो? ये चीजें आप सीख जाते हो तो एडमिनिस्ट्रेशन में आपको एंथ्रोपोलॉजी ऐसे हेल्प करती है, राइट? देन थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट यू डोंट जज पीपल बाय देयर फूड प्रोसेस प्रेफरेंसेस, देयर मैरिज प्रैक्टिसेस और एनी अदर थिंग। यू यूज अनबायस्ड अप्रोच। एंथ्रोपोलॉजी की एक बेसिक अप्रोच होती है जिसको हम बोलते हैं कल्चरल रिलेटिविज्म। तो इस तरह से एंथ्रोपोलॉजी आपको हेल्प करती है एडमिनिस्ट्रेशन में। ये एक बेसिक रीजन है टू एड्रेस दिस पार्ट कि क्यों एंथ्रोपोलॉजी को क्रश नहीं किया जाएगा, क्योंकि एंथ्रोपोलॉजी उतनी ही यूजफुल है एडमिनिस्ट्रेशन में जितनी की ये पढ़ाई में इंपॉर्टेंट है। Even if there will be a possibility say in future कि कुछ बना जाएगा कि ऑप्शनल्स हट जाएंगे, सपोज आज से 10 साल बाद या जब भी हटें, कभी भी हटें अगर मान लिया, तो एंथ्रोपोलॉजी का पार्ट उसमें डाला ही जाएगा, राइट? बिकॉज इट इज असेंशियल पार्ट ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन। वंस यू बिकम एन एडमिनिस्ट्रेटर यू विल रीड एंथ्रोपोलॉजिकल कंटेंट, बिकॉज आई मेट मैनी सीनियर ऑफिशियल्स एंड दे टोल्ड मी दैट वी आर रीडिंग दिस बुक रिटन बाई दिस एंथ्रोपोलॉजिस्ट। वाई दे आर रीडिंग एंथ्रोपोलॉजिस्ट? Why they are reading anthropologists? Do you know that many of the government schemes that you have, somehow they depend on the work of the anthropologist in the field? ठीक है, बहुत सारी चीजों में जरूरत है। तो ये मैंने आपको इन चीजों के ऊपर बताया। There are few questions that our friends are asking, like what is the difference between this anthropology and sociology? Why one should
not take sociology, and why one should not take anthropology, either of the thing. So first part, I cannot address the question that why anthropology over sociology. Both optionals are good, equally good. Why I'm not giving you a clear-cut answer over this question? Because my answer will anyhow be biased towards anthropology. Even if I tell you anything, it will be little bit biased towards anthropology because I'm a teacher of anthropology. So I'm not a right person to ask this question, why not sociology or why not anthropology? But still, I will be giving you few instances that can help you to compare the two subjects. Sociology and anthropology, they are called as twin sisters. Dono twin sisters hai. Kyunki inka subject matter bohut had tak overlap karta hai. Kaun-kaun si cheezon pe overlap karta hai? Society ko anthropology study karta hai aur society ko hi anthropology bhi study karta hai. But sociology studies the modern society. Anthropologists study mainly the tribal society, but yes, they don't ignore the modern society. Prime focus of anthropology is tribal, caste, and these things. The primary focus of sociology is contemporary society. So if any subject is studying the contemporary society, naturally dynamism will be more. That is the one thing. Second thing, the definition of syllabus. The syllabus is very well defined in case of anthropology. Why? It is very well defined and short because anthropology studies everything that you can think of. Sab kuch anthropology ka syllabus hai. Everything that you can think of. You are studying physics. Why you are studying physics? Because it is important to us. You are studying chemistry. Why you are studying chemistry? Because it is important to us. Anything, any discipline that you study, it is important to you. That is why it is being studied at the university level, isn't it? So, sab kuch, agar wo human se related hai, to human se related everything should be part of anthropology then? Because we are studying human in totality, isn't it? So, agar aisa poochne ke liye bol diya ki anthropology ka paper hai, to usme to artificial intelligence bhi aa jata hai. Is bar question aa bhi gaya tha ek direction mein. Theek hai. तो सब कुछ आ जाता है ना अगर एंथ्रोपोलॉजी के फोल्ड में तो व्हाट इज नीडेड इज दैट वी शुड डिफाइन द सिलेबस इन अ वेरी क्रिस्प एंड यू कैन से वेल इलस्ट्रेटेड मैनर. अलग से हर एक पॉइंट पे बात करने की जरूरत होती है. सो एंथ्रोपोलॉजी का सिलेबस ज्यादा अच्छे से डिफाइंड है कि ये डायमेंशन से इनसे बाहर नहीं पूछेंगे. दैट इज अनदर ब्यूटी ऑफ एंथ्रोपोलॉजी, राइट? मोर और लेस दोनों ओवरलैप करते हैं सोशल एस्पेक्ट पे, बट एंथ्रोपोलॉजी में कुछ स्कोरिंग पोर्शंस डाले हुए हैं, जैसे कि बायोलॉजी का पोर्शन, जैसे कि आर्कियोलॉजी का पोर्शन, जो कि दोनों ही स्टैटिक, कंप्लीटली स्टैटिक हैं ऑलमोस्ट. और इनमें से अगर आपने लिखा तो आपको नंबर मिलना ही मिलना है. कहाँ से नंबर काटेगा? सब्जेक्टिविटी जहाँ कम है वहाँ नंबर नहीं घट सकता है, राइट? सो दैट इज, दीज आर फ्यू आइडियाज दैट आई कैन थ्रो ऑन यू टू अंडरस्टैंड. नाउ नेक्स्ट पार्ट इज सिलेबस. लेट मी जस्ट quickly tell you what is the syllabus of anthropology. So there are two papers. Paper one is general anthropology. Discussing the syllabus will help you to understand the depth of the subject. Second is paper two. That is application of general anthropology on Indian settings, that means Indian anthropology. Most of the optional subjects are designed in the same manner, that first paper will be general and second will be Indian, right? General anthropology, it is divided into four sub-disciplines. One is socio-cultural anthropology. Second is biological anthropology. Third is linguistic anthropology. And fourth is archaeological anthropology. AA is archaeological anthropology, linguistic anthropology.
These are the four subjects, right? Paper 1 contain 12 units. Okay, 12 unit hai paper 1 mein. Now, what are the units that are part of this socio-cultural anthropology? So they start with unit 2. Unit 2 have 5 subparts, right? 2.1, we have culture. 2.2, we have society. What is society? What is social institution? Right? 2.3, we have marriage. 2.4, we have family. 2.5, we have kinship. Then we have unit 3, that is economic organization. Unit 4, that is political organization. Unit 5, that is religion. Unit 6, anthropological theories. Anthropological theories. And unit 8, that is research methods. Right? Unit 8, that is research methods. Other than these pure aspects, there are some other units, that is unit 1.1, 1.2 and 1.3. These are not typically social, rather these are general anthropology. Matlab isme basic information of what is anthropology, how many branches are there, right? What are the applications of anthropology? So isme general introductory baatein hai, sirf introduction hai isme. So introduction is not limited to socio-cultural, wo sabhi ke saath mein jayega. Samajh mein aaya? Culture mein ki culture kya hai? Culture ke components kya hai? Theek hai? Culture aur civilization mein kya fark hai? Is tarah ki baatein. So, ये सब चीजें हम इस टॉपिक में देखते हैं. बायोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजी जो यूनिट 1 है आपका, यूनिट 1 के 8 सब पार्ट्स हैं, राइट? सो यूनिट 1 हैव 8 सब पार्ट्स. सो स्टार्टिंग फ्रॉम 1.4 टू 1.7 यू हैव बायोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजी, राइट? 1.4 में आपका है ऑर्गेनिक इवोल्यूशन. आपने सुना होगा डार्विन का आइडिया, अभी कि डार्विन को 10th की क्लास की बुक से हटा दिया है. डार्विन के आइडिया को सुना होगा आपने, डार्विन के आइडिया के बारे में नहीं सुना, डार्विन की थ्योरी. सो वो ऑर्गेनिक इवोल्यूशन की थ्योरी है, दैट मींस बायोलॉजिकल इवोल्यूशन कैसे हुआ, हम बंदर से इंसान कैसे बने, वो वाला ऑर्गेनिक इवोल्यूशन, राइट? 1.5 में बंदर ही पढ़ते हैं, प्राइमेट्स को पढ़ते हैं, ठीक है? प्राइमेट्स, दैट मींस नॉन ह्यूमन प्राइमेट्स लाइक चिंपैंजीज, बोनोबोज, गोरिल्ला, इन सबको हम इसमें पढ़ते हैं, राइट? आपको लगता होगा कि हम ही मैरिज करते हैं, ग्रुप में रहते हैं, मोनोगैमी प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है? नहीं, गिब्बन जो है वो लाइफ टाइम मोनोगैमस हैं, पता है आपको? गिब्बन्स जो है वो लाइफ टाइम मोनोगैमी प्रैक्टिस करते हैं, मतलब वो लाइफ के लिए बॉन्ड बनाते हैं. ऐसा नहीं है कि ह्यूमंस आर द ओनली स्पीसी दैट हैव दैट थिंग, राइट? सो गिब्बन्स हम सीख सकते हैं कि कहां से हमने लिया होगा. तो हम उन प्राइमेट्स का बिहेवियर स्टडी करते हैं, राइट? आपको लगता है हम ही सिर्फ टूल यूज करते हैं, अदर नॉन ह्यूमन प्राइमेट्स नहीं करते हैं क्या? यूपीएससी का प्रीलिम्स का क्वेश्चन उठा के देखना दिस ईयर का. You will find a question that which animal among these following uses tools. So, पहले क्या होता था, humans को define किया जाता था men the tool maker. But ऐसा नहीं है अभी. There are other animals that use tools, right? Chimpanzees are such ones. They use hammer stones to break nuts. Nuts को तोड़ने के लिए वो hammer stone use करते हैं. तो tool use ही तो हुआ ना? उसको टूल की तरह यूज कर रहे हैं,
राइट, आई विल बी शोइंग यू सम वीडियोस अगर आज टाइम मिला तो. 1.6 में हम स्टडी करते हैं फॉसिल्स को, जो एक्सटिंक्ट हो गए उनकी फॉसिल्स में कि इवोल्यूशन कैसे हुआ होगा उसी को समझने की कोशिश करते हैं. 1.7 में, हाँ वेरी गुड, आर्कियोलॉजी के साथ ओवरलैप करेगा, राइट. आर्कियोलॉजी में इसको हम पढ़ते हैं पैलियो एंथ्रोपोलॉजी में, राइट. पैलियो एंथ्रोपोलॉजी इज ए सब डिसिप्लिन ऑफ एंथ्रोपोलॉजी दैट ओवरलैप्स विद आर्कियोलॉजी एंड इट ओवरलैप्स विद बायोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजी, राइट. सो आई एम कीपिंग हियर फॉर अंडरस्टैंडिंग बिकॉज इवोल्यूशन का पार्ट है वो, और इवोल्यूशन बायोलॉजी का है. इवोल्यूशन हुआ या नहीं हुआ उसका एग्जाम्पल क्या है, एविडेंस क्या है आपके पास? अगर आप कहोगे इवोल्यूशन हुआ है या नहीं हुआ है, राइट, देर आर क्रिएशनिस्ट, भगवान ने बनाया, ये इतना स्पेशल डिजाइन हो सकता था कि एवोल्यूशन से, दैट इज वन सेट ऑफ आर्ग्यूमेंट. अमेरिका में अभी भी ये आर्ग्यूमेंट इक्वली सॉलिड है. देर इज अ ग्रुप ऑफ बिलीवर्स, दे से कि इवोल्यूशन इज अ मिथ. देर आर मेनी कोर्ट केसेस इन अमेरिका, यू कैन जस्ट गूगल इट, जो कि ये मना करते थे कि इवोल्यूशन को पढ़ाओ ही मत स्कूल्स में, बच्चों का दिमाग खराब कर रहे हो, क्योंकि सब कुछ तो भगवान ने बनाया है. वेरी फेमस कोर्ट केसेस, 2005 तक केसेस हैं ऐसे, राइट. सो फॉसिल्स हम यहां रख रहे हैं, इसको हम एक ब्रांच में रखते हैं, पैलियो एंथ्रोपोलॉजी. पैलियो मींस एक्सटिंक्ट एंड एंथ्रोपोलॉजी मींस ह्यूमन की स्टडी, राइट. 1.7 में हम सेल को पढ़ते हैं. अब आपको एक चीज तो दिख गई होगी कि सिलेबस जो है ना ऑर्गेनाइज्ड तरीके से नहीं दिया हुआ है. आपको पढ़ने के लिए सिलेबस नहीं है, सिलेबस आपको सजेस्टिव है कि मैं क्वेश्चन यहां से बनाने वाला हूं. सिलेबस इज नॉट डिजाइंड इन अ वे दैट यू स्टार्ट स्टडिंग फ्रॉम द फर्स्ट यूनिट एंड यू रीच अप टू द 12th यूनिट. इट इज डिजाइंड इन अ वे दैट वी विल आस्क यू क्वेश्चन फ्रॉम दीज फॉलोइंग टॉपिक्स. आपको दिख गया ना कि फर्स्ट यूनिट में उन्होंने सबसे पहले इंट्रोडक्शन डाला, देन दे हैव पुट इन बायोलॉजी. नाउ इन यूनिट 1.8 दे हैव गिवन आर्कियोलॉजी, प्योर आर्कियोलॉजी. 1.8 में आपसे आर्कियोलॉजी पूछ रहे हैं, तो फर्स्ट यूनिट पूरा का पूरा एंथ्रोपोलॉजी है उसमें, ठीक है. बायोलॉजी में आगे बढ़ते हैं, then we start from 9th unit, 9.1 to 9.5. these units contain human genetics, basic genetics ke principles isme diye hue hain, right. 9.4 not 5, right. 9.5 and 9.6, it talks about race, मेरे skin का color, मेरी body का height, मेरे nose का shape, मेरे forehead का shape, मेरे eye का color, right? All these things are my racial features and we all differ in some way or the other, right? अब race एक valid concept है या नहीं है? Should we use the term race or we should selectively use the term race? Don't you think the word race in itself is giving us some sense of superiority and inferiority complex in the people? Negro race, black races, isn't it? So race jo ek term hai wo anthropological literature mein bahut selectively use kiya gaya hai. Many anthropologists reject the term race, right? Except forensics wale. Forensics wale sirf anthropology mein रेस को यूज कर रहे हैं, अदरवाइज रेस एक कॉन्सेप्ट हम यूज ही नहीं करते, लेकिन सिलेबस में मेंशन्ड है. रेस को हम एक न्यूट्रल टर्म से इंट्रोड्यूस कर दिया, एथनिक ग्रुप्स, राइट. सो हम इसमें क्या पढ़ेंगे, रेस एंड ह्यूमन वेरिएशंस. वेरिएशंस आई बिलीव आप समझ गए होंगे, हम सभी लोग डिफरेंट हैं किसी ना किसी सेंस में. आप किसी डिजीज के लिए हो सकते हैं आप रेजिस्टेंट हो, मैं किसी और डिजीज के लिए रेजिस्टेंट हूं, तो ये भी वेरिएशंस हो सकता है. मेरी जो ब्रीदिंग कैपेसिटी है वो हो सकता है एक हाईलैंड पे रहने वाले से जितनी नहीं होगी, है ना. तो हम सभी में कुछ ना कुछ वेरिएशंस है. द वेरिएशंस आर बिटवीन मेन एंड वुमेन, द वेरिएशंस आर बिटवीन द ग्रुप ऑफ पीपल,
राइट वेरिएशन को समझने का एक और तरीका है दैट देर आर पीपल इन सेंट्रल इंडिया विच आर सफरिंग फ्रॉम अ डिजीज सिकल सेल एनीमिया. अभी गवर्नमेंट ने एक मिशन भी शुरू किया सिकल सेल एनीमिया के लिए, राइट. अब सिकल सेल एनीमिया जो एक डिजीज है वो डेथ कर देती है एक इंसान की अगर वो प्योर फॉर्म में आ जाए तो, बट अगर वो हाइब्रिड फॉर्म में आ रहा है तो वो रेजिस्टेंस देता है मलेरिया के लिए. अगर वो हाइब्रिड फॉर्म में आ रहा है तो रेजिस्टेंस देता है. सो डिजीज मतलब वो वेरिएशन जो है उनके अंदर है तो उनके लिए हेल्पफुल है वो, इजंट इट. सो इन वेरिएशंस को स्टडी करेंगे हम ह्यूमन के अलग अलग चीजों को. देन 9.7 इसमें हम एडेप्टेशन की बात करते हैं. से रूम के अंदर अभी तो गर्मी नहीं है बट हाउ वी अडेप्ट टू दिस हॉट एनवायरमेंट ऑफ दिल्ली बाई द यूज ऑफ दीज एयर कंडीशनर्स. ओके अभी जो चिली कोल्ड आएगा उससे हम कैसे डील करेंगे, क्लोथिंग, हॉट हॉट खाना, गरम गरम चाय, इससे डील करते हैं. ये कल्चरल मीन्स हैं बट जहां पे कल्चरल मीन काम नहीं करते हैं, राइट, जहां पे कल्चरल मीन्स अवेलेबल नहीं है या टेक्नोलॉजी नहीं है वहां लोग कैसे करते हैं फिर. वहां उनकी बायोलॉजिकल एबिलिटी भी होती होगी कुछ ना कुछ. जैसे एस्किमो लिव इन द एक्सट्रीम कोल्ड फ्रीजिंग टेम्परेचर, हाउ डू दे सर्वाइव देयर. सो उनकी बॉडी में कुछ ना कुछ ऐसा चीज होगा, उनके अंदर कोल्ड जीन्स होंगे और उनकी बॉडी की जो बनावट है वो भी कुछ यूनिक होगा. If you just see the photograph of Eskimos, you will find that their fingers are very short. Their body is a bit little rounded. Unka nose, unke ears chote chote milenge hamesha. Subcutaneous fat unki fingers mein yahan bhi dikhega aapko. Ye bhi rounded milenge. Right? So unki body ka banavat aisa hai, wo unko help karta hai to defeat that freezing cold. Right? So बायोलॉजिकल एबिलिटी भी है अडेप्ट होने के लिए और कल्चरल एबिलिटी भी है. कल्चरल एबिलिटी तो आप समझ गए, एयर कंडीशनर, कपड़े, खाना, राइट. 9.8 यूनिट में हम एपिडेमियोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजी पढ़ते हैं. इसमें हम डिजीज को पढ़ते हैं फ्रॉम द बायोलॉजिकल एज वेल एज कल्चरल प्रैक्टिस. आप हाथ मत दो खाने से पहले, यू कैन गेट सिक, आप बीमार हो सकते हो. तो वो एक सोशल प्रैक्टिस है जो कि आपको बीमारी से बचा रहे हैं. बायो कल्चरल अप्रोच टुवर्ड्स डिजीज. देर आर सम कम्युनिटीज दैट कंज्यूम पिग मीट, राइट. अगर अनकुक्ड पिग मीट खाओगे तो हो सकता है आपके पेट में जो है वॉर्म्स हो जाए, टेप वॉर्म हो जाए, इजंट इट. सो कैसे सोशल प्रैक्टिसेस डिजीज के साथ जुड़ी हुई हैं, राइट. देन डिजीज इज नॉट जस्ट पैथोलॉजिकल, इट इज कल्चरल ऑल्सो. मतलब एक कल्चर की अंडरस्टैंडिंग होती है डिजीज. अभी मैंने कुरु का बताया, मैं एक सिमिलरली टर्म यूज कर रहा हूं यहां पे एपिडेमियोलॉजी में जो जो होता है KORO. कुरु नहीं बोल रहा हूं अभी मैं, कोरो बोल रहा हूं. कोरो इज अ कल्चर बाउंड सिंड्रोम. दैट मीन्स द इनहैबिटेंट्स ऑफ अ पर्टिकुलर कल्चर बिलीव कि ऐसा होता है. कोरो में क्या होता है, दैट पीपल बिलीव दैट देयर सेक्सुअल ऑर्गन्स आर श्रिंकिंग एंड दे विल रिसीड बीनीथ देयर स्किन इन नो टाइम. वो इतना ओवरपावरिंग होता है लोगों की डेथ हो जाती है सोच में, ठीक है. ऐसा होता नहीं है, देयर इज नो मेडिकल कंडीशन बिहाइंड इट, बट लोगों को लगता है. और सिर्फ लोगों को नहीं, एक इंसान को नहीं लग रहा, पूरा ग्रुप मानता है, ठीक है. सो कल्चरल अंडरस्टैंडिंग ऑफ डिजीज. स्मॉल बॉक्स के लिए क्या अंडरस्टैंडिंग है? अच्छा, माता आ गई. हाँ, तो लोगों को लगता है माता आ गई, जैसे नजर लगना है ना, इविल आई जिसे हम बोलते हैं. बच्चा रोए जा रहा है, राइट. ग्रैंड मदर विल से कि बच्चे को नजर लगी, इसकी नजर उतारो, इसके नमक और राई डाल के उसको डालो, धुआं धुआं हो जाएगा, बच्चे की नजर उतर जाएगी. That is what we say, है ना. So नजर लगना क्या really में कोई pathological condition है उसके नीचे? Doctors कहेंगे नहीं, but still people believe in that. That is a culture bound syndrome,
राइट सो डिजीज को हम सिर्फ बायोलॉजी की नजर से नहीं देखते हैं, हम कल्चर की नजर से भी देखते हैं कि लोग क्या समझते हैं डिजीज के बारे में। कुरु पे वापस चलते हैं, कुरु नॉट कोरो, कुरु। लोग समझते हैं कि कुरु इज कॉज्ड बाय सोर्सरी, किसी ने ब्लैक मैजिक किया है। यू विल से नो इट इज नॉट कॉज्ड बाय सोर्सरी। विल पीपल एक्सेप्ट द वे यू आर सेइंग हु आर यू? यू हैव टू अलाइन विद देम, देन ओनली दे मे लिसन टू यू, इजंट इट? So this is what we study in epidemiological anthropology, right? Okay, now after this let us talk about the archaeological anthropology mein 1.8 unit hai, theek hai? Isme hum dating methods ko samajhte hain, isme hum baaki sari cheezon ko samajhte hain. There is this concept of linguistic anthropology. This is given in unit 7 जिसमें हम लैंग्वेज, कम्युनिकेशन और कल्चर को समझते हैं। लैंग्वेज क्या है, कम्युनिकेशन क्या है, ह्यूमन लैंग्वेज क्या है, राइट, नॉन ह्यूमन कम्युनिकेशन क्या है, ऑल दीज थिंग्स आर कवर्ड इन यूनिट नंबर 7, राइट। सो दिस इज द सिलेबस फॉर पेपर 1, दिस इज जनरल एंथ्रोपोलॉजी, राइट। ओके, नाउ पेपर 2 के अंदर क्या है? पेपर 2 यूनिट 1.1 एंड 1.3 इज आर्कियोलॉजी, राइट। दैट मीन्स 1.8 कंबाइंड विद दिस, ओके। नाउ दिस फॉसिल वाला पार्ट पैलियोन्टोलॉजी प्लस 1.2, दिस इज पैलियो एंथ्रोपोलॉजी। उसमें रामापिथेकस, शिवापिथेकस, नर्मदा मैन दिया हुआ है जो कि इंडिया की फॉसिल्स है। समझ में आया? इफ यू स्टार्ट विद यूनिट 2, सो इसमें हम इंडिया की डेमोग्राफी, इंडिया की डेमोग्राफी में क्या क्या स्टडी करेंगे? इंडिया की पॉपुलेशन को स्टडी करेंगे, दैट मीन्स इंडिया की रेस, राइट। सो हियर वी हैव रिटन रेस, 9.5 के साथ ओवरलैप कर रहा है इधर, 9.5 एंड यूनिट 2 हियर, प्लस डेमोग्राफी का इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट लैंग्वेज भी है। सो यहां पे हमने लैंग्वेज को स्टडी किया यूनिट 7, सो यहां पे लैंग्वेज भी है, राइट। सो इट मर्ज विद दिस एंड इट मर्ज विद दिस ऑल्सो, राइट। Then after unit 2 we have unit 3. This is talking about unit 2 mein Indian social system bhi hai, right? Yahan pe caste system, traditional basis, matlab purusharth vagera ye sab bhi hai. Purusharth suna hoga, purusharth theory, dharma, arth, kaam, moksh, wo sab isme diya hua hai, right? यूनिट 4 के अंदर क्या है? इन यूनिट 4 यू हैव इंडियन एंथ्रोपोलॉजी का डेवलपमेंट, दैट मींस इवोल्यूशन ऑफ इंडियन एंथ्रोपोलॉजी, डेवलपमेंट ऑफ इंडियन एंथ्रोपोलॉजी। देर आर सम स्कॉलर्स, सम थिंकर्स ऑफ इंडियन ओरिजिन एंड सम आउटसाइडर्स हु कॉन्ट्रीब्यूटेड टू इंडियन एंथ्रोपोलॉजी। सो उसमें इंडियन एंथ्रोपोलॉजी को बताया हुआ है, ठीक है। यूनिट 5 टॉक्स अबाउट विलेज। You know that 70% of India, 69% of India lives in the villages. So we talk about village, right? Village mein badlav kya aaya, sab kuch yahan pe deal kar rahe hain, right? Other than that, unit 6 I am writing here. Unit 6 talk about the tribal situation. ट्राइबल सिचुएशन, सो 6 to 9 हम ट्राइबल का कंबाइन ही देख लेते हैं। 6 to 9 में ट्राइबल सिचुएशन, ट्राइबल प्रॉब्लम्स आर देयर, इंपैक्ट ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड अर्बनाइजेशन ऑन ट्राइबल्स, राइट। हियर वी विल बी स्टडिंग दैट हाउ एंथ्रोपोलॉजी कैन बी यूज्ड
to resolve the tribal problems. We will study here ethnicity and nation states. अभी मणिपुर में जो वायलेंस हो रहा है उसको समझने में हेल्प करेगा ये, राइट? सो विल स्टडिंग एथनिसिटी. अदर देन दैट विल बी स्टडिंग द फॉरेस्ट पॉलिसीज एंड ट्राइबल्स. विल बी स्टडिंग ट्राइबल एडमिनिस्ट्रेशन. सो दिस इज कंप्लीटली द सिलेबस ऑफ एंथ्रोपोलॉजी. नाउ हाउ वी आर गोइंग टू प्रोसीड इन दिस सिलेबस ऑफ एंथ्रोपोलॉजी, व्हाट विल बी आवर अप्रोच, how we will study. So first we'll be studying unit 1.1 to 1.3, that means the basics of anthropology. After that we will be studying socio-culture of anthropology, because that is the most interesting part and that is the most important part also. So in this we will be starting from unit 2 to 5 first. I believe you remember 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, right? उसके बाद हम theories करेंगे. Theories बाद में करने का बहुत फायदा है, क्योंकि जो भी चीजें theories में आने वाली है उसका basic brush up आपको यहाँ मिल जाता है. अगर मैं सीधी थ्योरी से शुरू करूंगा तो कई बार आपको थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है. सो यहां से हम थोड़ा बेस बना के थ्योरी शुरू करेंगे. थ्योरीज के लिए 15 टू 20, राइट? मतलब आप मान के चलो हर एक थ्योरी में एक लेक्चर चाहिए. सो देर आर 11 थ्योरीज, राइट? सो 11 थ्योरी है, और कुछ थ्योरीज हैं जिसमें मुझे एक लेक्चर में काम नहीं चलता है. नहीं चलने का कारण ये भी है कि आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन ईच एंड एवरी बिट ऑफ इट, राइट? से फर्स्ट थ्योरी इन इटसेल्फ इज अ वेरी बिग थ्योरी, इवोल्यूशनिज्म, राइट? सेकंड थ्योरी डिफ्यूजनिज्म इज फर्दर बिग थ्योरी. देन फंक्शनलिज्म, देर आर टू इंपॉर्टेंट स्कॉलर्स, यू हैव टू अंडरस्टैंड बोथ स्कॉलर्स. नेक्स्ट इज लेवी स्ट्रॉस, यू हैव टू अंडरस्टैंड अबाउट हिम ऑल्सो. सो देर आर, यू नो, देर इज अ नीड. वो डिपेंड करता है कि कितना आपको लिखवाने में टाइम लग रहा है, कितने आवर की क्लास है. 3 घंटे की क्लास है तो नंबर ऑफ क्लासेस कम हो जाएंगी, 2.5 घंटे की क्लास है तो नंबर ऑफ क्लासेस बढ़ जाएंगी, राइट? देन वी विल बी स्टडिंग 8th यूनिट, दैट इज रिसर्च मेथड्स, राइट? आफ्टर दैट वी विल बी स्टडिंग बायोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजी. इन बायोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजी विल स्टार्ट विद सेल 1.7, ओके? Then we will study 1.4, evolution. Then we will study 9th unit. Then 10th unit. Then 11th unit. Then 12th unit. I think I did not explain about 10th, 11th and 12th unit in biology. है ना? वहाँ पे हम 9.8 पे रुक गए थे. So 10th unit में human growth and development है. 11th में demography है, ठीक है? डेमोग्राफिक थ्योरीज एटसेट्रा, फर्टिलिटी, फिकेंडिटी. और 12th यूनिट में एप्लीकेशन ऑफ एंथ्रोपोलॉजी है, ओके? देन आफ्टर दैट वी विल स्टडी आर्कियोलॉजी, राइट? आर्कियोलॉजी से पहले हम 1.5 एंड 1.6 करेंगे. आई बिलीव यू अंडरस्टैंड व्हाई 1.5 एंड 1.6, राइट? एंड इवन 1.2 of paper 2, ये तीनों साथ में करेंगे. ये पहली एंथ्रोपोलॉजी है, तो पहले आपने फॉसिल्स को पढ़ा, तभी तो आप पास्ट के टूल्स को समझोगे. देन 1.8 एंड 1.1 एंड 1.3 ऑफ पेपर 2, ठीक है? आफ्टर दैट वी विल बी स्टडिंग द पेपर 2, इंडियन सोसाइटी. After that, we'll be studying tribal India. Okay, this is the basic layout, how we are going to proceed. This is our proceeding of the course. Now, what is our approach? Right, classes mein karna kya hai, hum kaise karenge, and how you can maximize your efforts through the classes? That is again a very important topic that many of you are interested in.
So the next important thing is the pedagogy. First thing, our focus will be on conceptual clarity. Second thing is on the memorization. क्योंकि रटना पड़ता है, मुझे भी पता है. एंड थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग दैट वी नीड टू फोकस अपॉन इज द रिप्रोडक्शन. ऑफ वेल अंडरस्टूड कॉन्सेप्ट्स. राइट, दीज आर द असेंशियल एलिमेंट्स ऑफ your preparation. First is that you should have a clarity over the concepts. Second, retention, memorization, yaad hona chahiye. Aur teesra important cheez hai that you should be able to reproduce everything that you have understood and memorized. So reproduction of memorized and well understood concepts in beautiful answers. That is another area, right? So what we will do now in the classes? So the first thing that we'll do in the classes is the focus on conceptual clarity. Right? That means main aapko ek ek cheez ko elaborate karunga. Second thing will be dictation. Aapne yahan samjha aur aapne same cheez likh liya. To aapke do revision yahi pe ho gaye. Yaad rakhne mein help hua. Third thing, there will be answer writing. That means I will be giving you a question for practice on a daily basis. Once you go home, if you try to write the answer, what will happen? You will revise that before writing. There will be third revision. Agar ek din mein teen revision hue hai, to kaise yaad nahi rahega cheeze. To second part address hua. Third part, you will be committing lot of mistakes in the beginning. First 10 days, 15 days, you will be making mistakes. Reproduction of the wonderful answers is nothing that you can say memorize, you can do something. It is a learnable skill that comes through practice and correction. Aap practice karke aao, galtiyan karo, unko sudharo. Galtiyan karo, unko sudharo. That is the only way to improve your score. Right? So answer writing, that is a daily answer writing. On a daily basis, with class, you will get the question, right? Fourth important thing, there will be a test, class test, for one or two units together, right? That will help in further revision, right? Five is your test series, right? That will help you to further enhance your understanding. You should be able to see that whether you are able to reproduce the things properly or not. This is one thing, right? On the top of it, in the upper two things, what I also suggest with every class, that you should make synopsis. That I don't provide, I encourage each and every one of you to make synopsis. What is synopsis? Whatever you have covered in the class, you make one page notes of that. Wo one page notes aapko help karega ki sari class aapne 5 minute mein read kar liya dobara se. Agar aapne har ek class ka ek notes banaya aur se 100 classes hui hain total, to aapke paas puri anthropology 100 pages mein hai abhi. Usme aap wo cheeze rakho, ek topic se related 5 dimensions hai, 5 dimension aapne likh liya. Always make synopsis with pencil or with some notepad jo aap कंप्यूटर वाला डिजिटल वाला यूज करते हैं, सो दैट आप उसको इंप्रोवाइज करते रहो. सिनोप्सिस कभी परफेक्ट नहीं होता है, वो हमेशा इंप्रोवाइज करते रहना पड़ता है आपको, ठीक है? पहली बार जब लिख रहे हो तो आप बहुत अच्छा नहीं बनाओगे, बट विद 5 or 10 सिनोप्सिस यू विल बी एबल टू इंप्रूव दैट सिग्निफिकेंटली, राइट? बहुत अच्छा इंप्रूव हो जाएगा एक टाइम के बाद. सो दिस इज अवर पेडागोगी, राइट? नाउ लेट मी सी व्हाट एल्स आई हैव लेफ्ट इन अवर डिस्कशन. Anything we have left? Ha! The best way to score.
कैसे स्कोर किया जाएगा एंड व्हाट आर द की रिक्वायरमेंट्स. सो अल्टीमेटली द डिस्कशन बॉयल डाउन्स टू कि कैसे 300 प्लस आएगा, राइट, दैट मैजिक नंबर. अब 320 वो ईयर टू ईयर वेरी करता है. अब अगर किसी साल 300 इज द टॉप स्कोर तो आपको 300 चाहिए. इफ देर इज देर आर टाइम्स जब 360 प्लस जाना चाहिए तो आपको 360 प्लस चाहिए. सो इट वेरीज फ्रॉम वन ईयर टू द अदर. ऐसा कोई फिक्स नहीं होता क्योंकि एंथ्रोपोलॉजी अकेला नहीं है, यूपीएससी एक पूरा उसमें काम करता है, राइट. सो हर साल का एवरेज स्कोर मैटर करता है. कैसे लाया जाए, सबसे पहले आपको अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए. दैट मीन्स कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी, ओके. सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग, अगेन रिटेंशन होना चाहिए. ऐसा नहीं है कि स्ट्रगल करना पड़ रहा है मुझे, ठीक है. थर्ड, यू शुड नो हाउ टू राइट. ठीक है, दीज आर द थ्री इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स. यही बात किया हमने अभी भी कि आपको इन चीजों के ऊपर होना चाहिए. अब बात आता है हाउ टू राइट एंड व्हाट टू राइट, व्हाट नॉट टू राइट. ठीक है, स्कोर करने के लिए बहुत सारे फैक्टर्स इंपॉर्टेंट होते हैं कि एक ही चीज नहीं है कि आपने बस लिख दिया. पहला चीज कि 320 लाने के लिए यू शुड बी एबल टू अटेम्प्ट ऑल दी 19 क्वेश्चंस. यू नो दैट 19 क्वेश्चंस लिखना होता है. नाउ आई स्टार्टेड विथ 5 क्वेश्चंस बट नाउ आई एम सेइंग 19 क्वेश्चंस बिकॉज फर्स्ट एंड फिफ्थ क्वेश्चन हैव 5 सब पार्ट्स. सो 10 क्वेश्चंस हो गया and other questions have 3 subparts. So you are choosing 3 another questions, so 9 others, right? So ये जो 5 questions हैं, इनके 19 subparts हैं, ठीक है? So ऐसे 19 questions आपको लिखने हैं. एक भी आपने छोड़ा, तो आपने अपना score कम किया है, ठीक है? Second important thing is that in questions में आपको ये वाला dimension पे आएगा, how to write, right? हाउ टू राइट में क्या करना होगा, हर एक आंसर बहुत सिंपल होना चाहिए. दैट मीन्स जो आप कहना चाह रहे हो, वट एवर यू आर ट्राइंग टू कन्वे टू द एग्जामिनर, एग्जामिनर शुड बी एबल टू रीड इन द सेम वे. ऐसा नहीं है कहना तो मैं चाह रहा हूं कि मुझे दिल्ली जाना है बट लग ऐसा रहा है मैं दिल्ली से आ रहा हूं. आई एम कमिंग फ्रॉम दिल्ली, आई एम गोइंग टू दिल्ली, राइट. सो कहना आप कुछ चाह रहे हो, एग्जामिनर कुछ और रीड कर रहा है, उसकी प्रॉब्लम क्या हो सकती है कि आपने इंग्लिश को ओवर कर दिया, एक चीज ये हो सकती है. एक हो सकता है आपने सही से ग्राफिक नहीं बनाया, सम से सही से ऑर्गेनाइज नहीं किया क्वेश्चन को. सो सिंप्लिसिटी होना चाहिए आपके टेक्स्ट में. सिंप्लिसिटी लाने के लिए अलग अलग चीजें हो सकती हैं. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इंग्लिश, because that is the language, that is the medium in which we are going to write, it should be simple, it should be that of a 10th class student, not very flowery or pata nahi main kya hi dal dun. Over technicality, technical words ko use karna hai, yes they are necessary, but flowery banana zaruri nahi hai. Simple English chahiye. Kyon simple chahiye, uske piche karan samjho. Aap koi academician banne nahi ja rahe ho jo ki sirf academician se hi baat karega. एकेडमिशियन का क्या होता है, वो एकेडमिशियन से ही बात करता है ना. आप एक आईएएस बनने जा रहे हो जिसको बात जनरल लोगों से करनी है, गांव के लोगों से जिनकी भाषा सिंपल होगी. दूसरे लोग जिनसे आपको बात करनी है वो पॉलिटिशियंस हैं, वो आपसे वो जनता से भी ज्यादा समझदार नहीं है कुछ चीजों में, तो उन दोनों से बात करनी है, ठीक है. सो बेसिकली आपको ऐसा नहीं है कि पॉलिटिशियंस आर वेरी स्मार्ट पीपल, राइट, बट दे नो हाउ टू कॉम्युनिकेट. सो आपको कॉम्युनिकेट करना है जनता से भी और आपको पॉलिटिशियन से भी, ठीक है. तो आपको अपनी लैंग्वेज को सिंपल रखना है, ज्यादा फ्लावरी बना के आपको किसी को इंप्रेस थोड़ी ना करना है. इंप्रेस तभी होगा जब आप सिंपल इंग्लिश लिखोगे. सेकेंड वे, कोई भी गवर्नमेंट की रिपोर्ट, कभी आप कुरुक्षेत्र या योजना पढ़ते हो तो उसमें क्या पढ़ते हो आप, चीजें सिंपल कैटेगराइज होती हैं, कभी पे डायग्राम मिलेगा, कहीं पे आपको पॉइंटर्स मिलेंगे, isn't it? So, आप ग्राफिक्स का यूज कर सकते हो, ट्री डायग्राम बना सकते हो,
जस्ट टू सिंप्लीफाई, कि आपको लगता है पूरा भर दिया मैंने टेक्स्ट टेक्स्ट टेक्स, एग्जामिनर इंटरेस्टेड नहीं रहेगा पढ़ने में आपके टेक्स्ट को ना, क्योंकि बहुत भरा हुआ दिख रहा है। कहीं पे आपने एक डाला, फिर जब क्लासिफिकेशन दिखाने का टाइम आया कि दो टाइप का होता है, तो इंस्टेड ऑफ राइटिंग इन वर्ड्स रनिंग वर्ड्स व्हाट यू डिड जस्ट लाइक दिस, दिस इज ऑफ टू टाइप्स, दिस इज ऑफ थ्री टाइप्स, तो क्या हो गया, एक मोनोटोनी ब्रेक कर दिया इसने, इंटरेस्ट बना, ईज आया, राइट। और जितना ईजी एग्जामिनर के लिए उतना ही नंबर भी आएगा, राइट। कॉम्प्लेक्स नहीं करना है, सिंप्लीफाई करना है चीजों को, राइट। यू मे यूज पॉइंटर्स टू डू दैट, यू मे यूज हेडिंग्स टू डू दैट, बट सिर्फ सिंप्लिसिटी क्या नंबर दिलाएगी? नहीं। अगर आपने असली चीज एड्रेस ही नहीं किया जो क्वेश्चन की डिमांड है, तो किसका नंबर, राइट। सो द सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज होलिज्म। होलिज्म मीन्स होलिस्टिक। इफ दे आर आस्किंग फोर डायमेंशन, एड्रेस द फोर डायमेंशन। इफ दे आर आस्किंग टू डायमेंशन, एड्रेस टू डायमेंशन कंप्लीटली, ठीक है। सो सेकेंड पार्ट इज एड्रेस ऑल डायमेंशन ऑफ द क्वेश्चन। राइट, सो द सेकेंड पार्ट, ये वाला आपका प्रेजेंटेशन वाला पार्ट है, जो हाउ टू राइट वाला पार्ट, ठीक है। सिंपल, होलिस्टिक, एंड द थर्ड थिंग इज दैट यू शुड प्रोवाइड अ रेलेवेंस। रेलेवेंस मीन्स द केस स्टडीज, एग्जाम्पल्स। इसका मतलब है हवा में बात नहीं हो रही है, ग्राउंड पे ऐसी चीजें हो रही है। आप एकेडमिशियन नहीं हो, आप ग्राउंड वर्क करो, आपको ग्राउंड पे काम करना है। तो अगर आपको न्यूट्रिशनल एंथ्रोपोलॉजी पढ़ना है, ठीक है, तो आप बता दो कि उस इलाके में ऐसा माल न्यूट्रिशन है और गवर्नमेंट ने यह स्कीम लेके आया, उससे माल न्यूट्रिशन कम या कैसे घटा, तो पीएम पोषण का क्या फायदा हो सकता है। अगर आप स्पोर्ट्स एंथ्रोपोलॉजी पढ़ते हो, तो स्पोर्ट्स एंथ्रोपोलॉजी में कैसे हम गवर्नमेंट की स्कीम्स के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं, तो जैसे टॉप स्कीम है, टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम है ना, जैसे कि आपका अभी खेलो अभियान है, उनके साथ कैसे इंटीग्रेट कर सकते हैं। सो ये सारी चीजें भी आपको दिखानी है। यस, केस स्टडी जो आपके पास जनरल होंगी वो तो है ही, बट जो डे टू डे की न्यूज है उसके साथ भी कैसे इंटीग्रेट करना है, वो सब आपको आना चाहिए। दिस इज द बेस्ट पार्ट फॉर योर, राइट। पहला तो सारे के सारे क्वेश्चंस करके आओ और सही से लिख के आओ, ठीक है। एंड थर्ड इंपॉर्टेंट डायमेंशन इज दैट चूज वाइजली। जो शुरू में हमने शुरू किया था, क्वेश्चंस को चूज करो वाइजली। ऐसा ना हो, इस बार मेरे पास दो से तीन स्टूडेंट आए जिन्होंने बोला कि सर पहले मैंने ये क्वेश्चन चूज किया, फिर मैंने काटा और फिर मैं उस पर गया। तो what you are doing, you are not showing the exam time smartness then. That shows that you did not do sufficient hard work before the examination. That shows that you were occupied by fear. Fear आपको हरा देगा वहीं पे एग्जाम में ही। फियर को कम करने के कुछ ही तरीके हैं कि sweat more during the peace time. Develop sufficient confidence, कर लूंगा मैं, कर लूंगी मैं, वो कॉन्फिडेंस है तो आप कर लेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एक दिन में जंग जीती जाती है, नहीं। इट रिक्वायर कंसिस्टेंट प्रैक्टिस टू बिल्ड अ स्ट्रॉन्ग, यू कैन से पर्सनैलिटी ऑफ योर्स ऑल्सो, क्योंकि अगर आप डर गए एग्जाम के अंदर तो भी आपका परफॉर्मेंस डिजायरेबल नहीं होगा। मैं हमेशा एक एग्जाम्पल देता हूं, जिस दिन कोहली टीम इंडिया को खेलने के लिए मौका मिला होगा, कोहली के जैसे बहुत और लोग भी होंगे जो कि उतने ही टैलेंटेड होंगे, बट अगर किसी एक मैच में जिसमें उसको डेब्यू करने का मौका मिला किसी जगह पे, वो ठीक से परफॉर्म नहीं कर पाया, तो मे बी वो आगे नहीं खेल पाया। यू ऑल्सो, यू पीपल आर थिएटर एक्टर्स, यू गेट वन चांस, बट यस इन वन ईयर, राइट, दैट इज अ कैच, बट यू हैव टू यूज दैट चांस
वेरी केयरफुली. आपको सीखना पड़ेगा हाउ टू डू इट, राइट. रेगुलर हार्डवर्क इज नेसेसरी, कंसिस्टेंसी इज वेरी वेरी नेसेसरी. आई विल कंक्लूड माई टॉक यूजिंग द बेसिक आइडिया दैट आई बिलीव अबाउट सक्सेस. सक्सेस एक दिन में नहीं आता, ये बात सबको पता है, राइट. सक्सेस इज द प्रोडक्ट ऑफ 3 C's. द फर्स्ट सी इन दिस इज द कमिटमेंट, कमिटमेंट टू योर गोल, द गोल दैट यू हैव चोजन. यू वॉन्ट टू बी एन आई एस ऑफिसर. इफ यू आर रियली कमिटेड, विल कम टू द सेकेंड सी, दैट इज कंसिस्टेंट हार्ड वर्क इन अ राइट डायरेक्शन. If you are really committed, you will be consistent in your preparation. You will not miss out a single day. Even if you are missing out for some reason, you will return back with the same passion, with the same spirit. And the third C is the confidence. You may be consistent, you may be committed, but if you lack confidence on the day that was needed the most, you may not be able to clear that barrier that was there in front of you, right? So it is the product of these 3 C's: commitment, consistency, and confidence. So be confident, be consistent, and be committed, my friends, if you really want to succeed in this examination, right? I will be there for any help, any kind of guidance you people need, here also, after the selection also, right? So all the very best. Any question that you ask, I'm very happy to address those questions. Please do ask. क्लास टेस्ट बिल्कुल हाँ हाँ उसी के अंदर ही होगा. क्लास में जो क्वेश्चन मैं आपको दूंगा वो सब कुछ ही यहीं पे डिस्कशन होगा, यहीं पे मेरे साथ में ऑफलाइन वाले तो यहीं पे डिस्कशन करेंगे आफ्टर द कोर्स. हाँ, टेस्ट सीरीज आफ्टर द कोर्स लेने में आपको फायदा है, और इसीलिए मैं बाद में ही देता हूँ. वाई आई एम सी कंडक्टिंग द टेस्ट सीरीज विद द क्लास विल नॉट बी अ गुड आइडिया. देर आर टू रीजन्स वाई आई डोंट कंडक्ट टेस्ट सीरीज अलोंग साइड द क्लास. यू आर टू मच बर्डन्ड विद द क्लासेस. फर्स्ट यू आर डूइंग द क्लासेस, यू आर राइटिंग डेली आंसर्स, राइट. डेली आंसर्स विल हेल्प यू टू इम्प्रूव अ लॉट मोर देन एनी अदर टेस्ट सीरीज. क्योंकि पहला पर्पज क्या है डेली आंसर राइटिंग का, हाउ टू राइट सीखना, क्या और कैसे लिखना है वो स्मॉल स्मॉल स्टेप्स में सीखोगे ना. सेकंड, एक सब टेस्ट सीरीज तो रेगुलर चल ही रही है ना आपकी. सब टेस्ट सीरीज इन द सेंस डेली आंसर राइटिंग के साथ में क्लास टेस्ट तो चल ही रहे हैं. सो क्लास टेस्ट आपको टेस्ट का मौका दे रहे हैं. अब टेस्ट सीरीज बाद में क्यों लाए अगर साथ में ले लेंगे. पहली बात तो मैं जो इंटीग्रेटेड कॉन्सेप्ट है वो नहीं पूछ पाऊंगा. अगर मान लिया सोशल को मुझे बायोलॉजी से कनेक्ट करके देना है, वो मैं अगर आपका सिर्फ सोशल कवर हुआ है और बायोलॉजी को इंटीग्रेट करने वाले क्वेश्चन मुझे मिस करने पड़ेंगे. यू आर गेटिंग माय पॉइंट. अगर मैं बाद में दूंगा तो मैं आप फ्री हूं कुछ भी क्वेश्चन पूछूं, आप भी फ्री हैं क्योंकि आप सब कुछ समझते हैं, आप सीख चुके हैं, एक मैच्योरिटी का लेवल आ चुका है, राइट. सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग, जब रेगुलरली इतना टेस्ट चल रहा है तो क्यों फालतू में अपना वेस्ट करना है. 4 महीने में कोर्स करो, 4 महीने बाद में टेस्ट सीरीज करो, तो अपने कोर्स को 8 महीने का बनाओ. यू आर गेटिंग माई पॉइंट. इफ यू कैन एंगेज विद मी फॉर 8 मंथ्स, वाई यू वॉन्ट टू एंगेज जस्ट फॉर द 4 मंथ्स. अरे एक रेगुलरिटी रहेगी, ऐसा नहीं है मैं उसके बाद में आपको छोड़ दे रहा हूं. बट यस, 8 मंथ तक आपके 2-3 रिविजन हो जाएंगे. टेस्ट सीरीज में हम क्या करते हैं, 4 सेक्शनल टेस्ट है, दैट मीन्स 2 टाइम्स सेक्शनल टेस्ट होंगे. पेपर वन पेपर टू. तो आपका 2 रिवीजन हो गया, और 4 फुल लेंथ टेस्ट है उसमें भी 2 रिवीजन हो गए. तो टेस्ट सीरीज में 4 रिवीजन हो गया, और रेगुलर तो चल ही रहा था. सो दैट विल हेल्प यू टू फर्दर बूस्ट योर प्रिपरेशन, राइट. सो आई हैव ट्राई टू डिजाइन इट साइंटिफिकली फ्रॉम माई परस्पेक्टिव, राइट, एंड नेचुरली इट इज वर्किंग, सो इट विल वर्क फॉर यू एज वेल ऑल. हाँ, और कोई क्वेश्चन? 4 मंथ्स अप्रोक्सीमेटली, 4 मंथ्स, यस. या ओके, देर वॉज वन क्वेश्चन दैट वॉज बाउंसर ग्लोटोक्रोनोलॉजी, राइट, एंड वन क्वेश्चन इट वॉज आस्ड इन 2020 एज वेल. नोटिफिकेशन कल्चर, नो बडी एक्सपेक्टेड कि नोटिफिकेशन कल्चर पूछा जाएगा.
दो से तीन साल में एक बाउंसर ऑप्शनल में आता है. अदर देन दैट क्वेश्चन ऑलमोस्ट एवरी क्वेश्चन वॉज डायरेक्टली डिस्कस्ड बाय मी इन द क्लास. वाई वी डिड नॉट कवर दैट टॉपिक ऑफ ग्लोटोक्रोनोलॉजी, बिकॉज आई थॉट लिंग्विस्टिक्स के रिसर्च मेथड नहीं पूछेंगे. दैट इज टू बियॉन्ड इवन थिंकिंग, क्योंकि लिंग्विस्टिक्स छोटा सा मेंशन्ड पार्ट है सेवंथ यूनिट में, राइट. सो एक बाउंसर था, अदरवाइज पेपर वॉज स्मूथ. एवरी वन ऑफ आवर स्टूडेंट्स, इवन इफ यू रीड, आई हैव प्रोवाइडेड अ पीडीएफ कि कैसे क्लास में हमने किया. टेस्ट सीरीज से डायरेक्ट क्वेश्चन हैं, तो पेपर टफ नहीं था. टफ देखो कैसे बनता है. एक क्वेश्चन था पेपर में कि कॉन्ट्रोवर्सीज सराउंडिंग ब्रेनिस्लाव मालिनोवस्की एंड मार्गरेट मीड, ठीक है, उनकी रिसर्च के क्या कॉन्ट्रोवर्सीज थी. ये क्वेश्चन जो है ना, मैं क्लास में कम से कम 10 से 15 बार डिस्कस करता हूँ. मेरा शुरुआत ही ऐसे करता हूँ. सो ऐसा जो टफ क्वेश्चन हैं वो बच्चे पढ़ते नहीं हैं, वो प्रॉब्लम है. प्रॉब्लम है कि डिबेट्स जो है हर डिसिप्लिन में होती हैं. अगर आप डिबेट्स के ऊपर बात नहीं करोगे तो आपको चीज़ें टफ लगेंगी, ठीक है. तो पेपर वॉज नॉट टफ, इवन द च्वाइसिस ऑफ द पेपर वॉज वेरी सिंप्लीफाइड. Why I'm saying, because the students came to me, right, my previous batches, they texted me, कि सर ऐसा लग रहा था पेपर तो क्लास से ही आया है, क्लास नोट्स से आया था. सो आई वॉज वेरी प्लीज्ड टू हियर सच वर्ड्स फ्रॉम यू पीपल, राइट. दैट इज द पर्पज दैट आई एम टीचिंग, दैट आई एम पुटिंग इन एफर्ट्स, कि एक दिन आप लोग मुझे ये बोलोगे सर मजा आ गया पेपर देखे, अच्छा लग गया. दैट इज वॉट द बेसिक यू नो प्लेजर दैट दैट वी गेट, वी टीचर्स गेट, राइट. सो it was not, from my angle it was not tough, but yes, if people have not covered their basic concepts properly, it was tough. Yeah, the current anthropological events, jo jo current chalta ja raha hai, suppose koi bhi naya event hota ja raha hai, to usko hum class mein integrate karke example zarur dete hain, theek hai. Ab baat aata hai ki naya research nahi padhna hai. अब रिसर्च, जैसे हमारे एंथ्रोपोलॉजिकल जर्नल्स बहुत सारे पब्लिश होते हैं, अगर वहाँ से मुझे लगता है कि कोई नया एक कॉन्सेप्ट अमर्ज कर रहा है तो वो मैं क्लास में बात कर ही देता हूँ, ठीक है. और उसके ऊपर जहाँ ज़रूरत होता है मैं नोट्स दे देता हूँ. जैसे कि आपका पार्टिसिपेटरी रिसर्च मैथड्स पर लास्ट टू लास्ट ईयर क्वेश्चन आया था, उससे पहले मैंने पढ़ा दिया था क्लास में वो अच्छे से, पार्टिसिपेटरी रिसर्च मेथड्स, राइट. सो वो हमने एक बस करंट ट्रेंड जो चल रहा था उसी के बेसिस पे ही हमने वो क्वेश्चंस को सोचा था. जैसे पार्टिसिपेटरी लर्निंग एंड एक्शन, पीपल डू स्टडी पार्टिसिपेटरी मेथड्स बट लर्निंग एंड एक्शन नॉर्मली नहीं पढ़ते हैं. जैसे एक्सपीरियंशियल एंथ्रोपोलॉजी, वो हमने पहले देख लिया था कि क्योंकि हम क्लास में बात करते हैं चीज़ों को ब्रेक करके. और कोई क्वेश्चन? हाँ, यहीं पे ऑफलाइन. हाँ, ऑफलाइन, फॉर ऑफलाइन स्टूडेंट ऑफलाइन, फॉर ऑनलाइन स्टूडेंट वी हैव अ प्लेटफॉर्म दैट इज क्रिएटेड. हाँ, इट इज क्रिएटेड ऑन दी दिस ऐप. हाँ, दिस बिल्डिंग, दिस बिल्डिंग फ्रॉम 3 PM टू 5:30, यही देना है सब कुछ. इसी बिल्डिंग में ही टेस्ट होगा, इसी बिल्डिंग में क्लासेस होंगी. अगर कोई चेंज होता है तो यू विल बी टोल्ड, यहाँ होगा या फिर मेन बिल्डिंग होगा. ये दो क्लासेस हैं, दो ही क्लासरूम. मैं क्लास से पहले ही आ जाया करूँगा, ठीक है. क्लास से पहले ही मैं यहाँ पे होता हूँ. जैसे मैं नॉर्मली 3 बजे क्लास होती तो मैं 2 बजे के आसपास यहाँ आ जाता हूँ मोस्ट ऑफ द टाइम, ठीक है. कभी कभार अगर मैं कहीं दूर से आ रहा हूँ दैट इज़ अ डिफरेंट केस, बट मोस्ट ऑफ द केसेस आई विल बी अवेलेबल, ठीक है. बाकी एक बार मैं ऑनलाइन देख लेता हूँ, आप मुझसे पर्सनली पूछ लेना. ओके, सो विल बी एंडिंग दिस सेशन हियर, राइट. थैंक यू, ऑल द वेरी बेस्ट एंड एन्जॉय दिस प्रिपरेशन ऑफ एंथ्रोपोलॉजी. इट्स अ वेरी गुड डिसिप्लिन, वेरी गुड सब्जेक्ट, और स्कोर तो चल ही रहा है एंथ्रोपोलॉजी में, ठीक है. थैंक यू, ऑल द बेस्ट.